हेलो फ्रेंड्स, वी के टेक हिंदी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। जो नया वीडियो बनाता हूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने बताऊँगा कि जैसे अमित बराना जो साउंड इफ़ेक्ट जो लगाता है अपना कॉमेडी में, थप्पड़ का साउंड और भी साउंड, तो आप यहाँ से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा यहाँ से साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप अगर कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो आप इसके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। फ्रेंड्स, तो मैं चलता हूँ। आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र जाना है या आप कोई सा भी ब्राउज़र यूज कर रहे हैं उसमें आपको चले जाना है। तो मैं चले जाता हूँ। मैं अब क्रोम ब्राउज़र यूज करता हूँ तो मैं क्रोम ब्राउज़र में चले जाता हूँ। आपको यहाँ मैं ओपन कर लेता हूँ क्रोम ब्राउज़र। आपको यहाँ टाइपिंग करना है सेलेक्ट साउंड इफ़ेक्ट। जैसे ही आप सर्चिंग करेंगे तो पहला वाला ही नंबर पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आप लोग के सामने ओपन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पहले एक टोन आ चुका है तो मैं पहले इसको आपको सुना देता हूँ। ईयरफोन मैं लगा के रखा हूँ तो ईयरफोन खोल के आपको सुना देता हूँ। सुन सकते हैं फ्रेंड्स की बजा के सुना दिया। तो इसी तरह का थप्पड़ साउंड और भी यहाँ मिल जाता है, यहाँ पर भी मिल जाता है, आपको यहाँ पर भी मिल जाता है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं जूम करके दिखा देता हूँ कि यहाँ एरोप्लेन एनिमेशन बहुत सारा मिल जाता है। यहाँ डोर मिल जाता है, इफेक्ट अकरा परा बहुत सारा मिल जाता है। यहाँ आपको बेल भी मिल जाता है। बेल में जैसे कि क्लिक करेंगे यहाँ बहुत सारा बेल का इफेक्ट मिल जाता है। यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ 20 लिस्ट है, यानी कि 20 लिस्ट बहुत सारा है। यानी यहाँ देख सकते हैं, मैं एक बेल आपको सुना देता हूँ यहाँ पर। तो सुन सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ बेल कैसे बजता है और भी बहुत सारा मिल जाता है आपको। ऐसे में बहुत सारा आपको बेल यहाँ मिल जाता है। फ्रेंड्स, डाउनलोड करके आप अगर कॉमेडी बनाते हैं तो आपके लिए हाउस बहुत ही यूज़फुल होगा। फ्रेंड्स, तो चलते हैं हम फिर दूसरा उसमें। तो ये बहुत ही आप लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा यहाँ मिल जाता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मैं यहाँ पर मैं प्ले करके आपको सुना देता हूँ। यहाँ आपको डाउनलोड का बटन भी है, यहाँ डाउनलोड आपको मिल जाता है बहुत सारा। यहाँ भी 2 मिल जाता है। यहाँ बहुत सारा बहुत अच्छा कमाल का है। फ्रेंड्स, से आप लोग एक बार इसको यूज़ करके देखिए। आप अगर कॉमेडी बनाते हैं तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि यहाँ पर भी बहुत सारा आपको इसी तरह का साउंड इफेक्ट मिल। तो फ्रेंड्स, अगर ये प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो।